بسم الله الرحمن الرحيم وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ جس کی توفیق سے ہم سب آج ایک عظیم مقصد کو لے کر یہاں جمع ہیں اور وہ عظیم مقصد یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی آج سے مسلسل 20 دن ہر دن عشاء بعد اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر محاضرات ہوں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر آپ کی پیدائش سے لے کر آپ کی وفات تک کچھ لیکچرز ہوں گے آپ کی ولادت اور آپ کی پیدائش کا تذکرہ تو انشاءاللہ تعالی ہمارے تیسرے محاضرے سے یا چوتھے محاضرے سے شروع ہوگا ابتدائی 2-3 لیکچرز سیرت کی ضرورت سیرت کی اہمیت سیرت کا اعجاز اس ناحیے سے انشاءاللہ تعالی ہماری گفتگو ہوگی حضرات سیرت رسول کو جاننا کیوں ضروری ہے سیرت رسول سے مراد ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آپ کی حیات طیبہ اس کو جاننا کیوں ضروری ہے کئی وجوہات ہیں سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ ہم سب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں اور آپ سے محبت کرنا ہر امتی کا فرض ہے نبی کو جانے بغیر نبی سے محبت نہیں کی جا سکتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو جس قدر جانے گا وہ اسی قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہے گا جو نبی کی زندگی کی تفصیلات سے جس قدر واقف ہوگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی محبت بھی اسی قدر سچی ہوگی تو لہذا سچی محبت نبی کی سیرت کو جانے بغیر ناممکن ہے یہ پہلی وجہ ہے پہلی بنیاد ہے جس کی وجہ سے ہم میں سے آپ میں سے ہر شخص کے لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ سیرت رسول کو پڑھیں سیرت رسول کو پڑھائیں سیرت رسول کو سمجھیں سیرت رسول کو سمجھائیں دوسری بنیادی وجہ سیرت پر یہ جو محاضرات رکھے گئے ہیں سیرت کا پڑھنا میرے لیے اور آپ کے لیے اس لیے بھی ضروری ہوتا ہے
कि मौजूदा दौर में जिस दौर में हमने आंख खोली है और जिस दौर में हम जी रहे हैं, हालात पे अगर आपकी गहरी नज़र हो तो आपको पता चलेगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर दुश्मनान इस्लाम की जानिब से कीचड़ उछाला जा रहा है। कभी आपकी शख्सियत पर कार्टून बनते हैं, आपको नऊज़ुबिल्लाह दहशतगर्द करार दिया जाता है, टेररिस्ट करार दिया जाता है, आपके लाए हुए पैगाम को, आपके लाए हुए दीन को, आपकी लाई हुई किताब को। और आप जानते हैं कि डेनमार्क से इसका जो सिलसिला शुरू हुआ है, आज तक वो सिलसिला नहीं रुका है। ऐसे में मेरी और आपकी जिम्मेदारी बनती है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से दिफा करना। जब हम नबी को जानेंगे नहीं तो दिफा कैसे करेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाने बगैर आपकी जानिब से हम डिफेंस नहीं कर सकते, आपकी जानिब से हम दिफा नहीं कर सकते। ये गैर मुस्लिम अगर हमसे पूछ ले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जिहाद किया बद्र व हुनैन की तारीख के हवाले से, अगर कोई गैर मुस्लिम ये एतराज़ कर दे कि नऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नऊज़ुबिल्लाह तुम्हारे नबी टेररिस्ट थे, उन्होंने बद्र में जो है जंग की, हुनैन में जंग की, उहद में जंग की, खंदक की जंग लड़ी, मदीने की 10 साल जिंदगी में 80 से ज्यादा जंगें लड़ी, कैसे हम उसे रिप्लाई करेंगे, कैसे हम उसे जवाब देंगे? ये सीरत रसूल को पढ़े बगैर और सीरत रसूल को जाने बगैर नामुमकिन है। इंशाल्लाह जब हम मदनी जिंदगी पर बहस करेंगे, प्यारे नबी की मदनी जिंदगी जो मदीने में गुजरी उस पर जब हमारी गुफ्तगू होगी तो इंशाअल्लाह ताला आपको ये जवाबात मिलेंगे कि प्यारे नबी ने जंग क्यों की, जिहाद क्यों किया, और हमारे नबी को जो इल्ज़ाम दिया जाता है नऊज़ बिल्लाह दहशतगर्दी का, उसका जवाब और उसका तोड़ हम कैसे दे सकते हैं। ये इंशाअल्लाह जब हम मक्की जिंदगी ख़त्म करके मदीने की जिंदगी पर रोशनी डालेंगे तो इस सिलसिले में आपके हवाले से बातें आएंगी। और हजरात, सीरत पर ये जो मुहाजरात रखे गए हैं इसका एक बुनियादी सबब यह भी है कि इस वक्त हमारा जो न्यू जनरेशन है, हमारे वो नौजवान जो स्कूलों और कॉलेजों में ज़ेरे तालीम हैं, अगर आप उनकी मेजॉरिटी की सूरत हाल देखेंगे तो वल्लाह खून के आंसू रोने को दिल करता है कि आज हमारा एक नौजवान जिस कदर क्रिकेट के खिलाड़ियों को जानता है, फिल्मी अदाकारों को जानता है, वल्लाह वो उस कदर ना नबी को जानता है ना नबी के सहाबा को जानता है। हमारा जो नौजवान है उससे आप क्रिकेट के किसी खिलाड़ी के बारे में पूछो, सारा बायोडाटा खोल के रख देगा आपके सामने। किसी फिल्मी अदाकार, किसी हीरो के बारे में पूछो, सारा बायोडाटा खोल के रख देगा आपके सामने। और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछो, आपका काम तो दूर की बात है, कुछ नौजवान ऐसे भी मिलेंगे कि नबी के नाम से भी नावाकिफ है। क्या बोलते हैं, नबी का नाम क्या था, क्या जवाब देते हैं, हमारे नबी का नाम क्या था? हमारे नौजवान कहते हैं हमारे नबी का नाम था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी, नबी का नाम हुजूर। ये मालूमात है हमारे न्यू जनरेशन की, हमारे नौजवानों की। जो उम्मत और जिस उम्मत का नौजवान अपने पैगंबर के नाम से भी ना वाकिफ हो और नाम पूछा जाए तो कहे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी का नाम है, सोचो कि वो उम्मत दुनिया में कैसे कामयाब होगी, आखिरत में कैसे कामयाब होगी। और जिन नौजवानों की मालूमात दीन के सिलसिले में ऐसी हैं, कहां तक उनका ईमान उन्हें आखिरत में नजात दिलाएगा? तो हजरात, ऐसी बहुत सारी वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पर ये मुहाजरात का सिलसिला, ये लेक्चर्स का सिलसिला आपके सामने रखा गया है, जिसमें इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा और आपकी ज़िंदगी की सारी तफसीलात पर तफसील से रोशनी डालने की। और अंदाज ऐसा नहीं कि सिर्फ वाकियात, वाकियात तो आप कोई भी किताब लेके पढ़ सकते हैं, सीरत की किताब और रहीकुल मखतूम आपने ले ली, पढ़ लिया, वाकियात की नाहिये से नहीं, हम हर वाकये को इस नाहिये से जिक्र करेंगे, पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला कि नबी की जिंदगी से क्या सबक लेना है, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का हर वाकया क्या पैगाम देता है हमें, क्या सबक देता है हमें, ये इंशाअल्लाह ताला ये हमारे मालूमात को पेश करने का अंदाज रहेगा।
सबसे पहली बात सीरत रसूल याद रहे, यह इंसानी तारीख के सबसे अजीम इंसान की सीरत है। सीरत मुहम्मदी यह इंसानी तारीख के सबसे बाकमाल इंसान की सीरत है। हमारा ईमान है और हमारा अकीदा है कि आदम अलैहिस्सलाम से आज तक और फिर क़ियामत तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा इंसान ना पैदा हुआ है और ना पैदा होगा, ये हमारा ईमान है। और इसीलिए जो जिंदगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, जो हयात आपकी है, जो सीरत आपकी है, ये इंसानी तारीख की सबसे आइडियल सीरत है, ये इंसानी तारीख की सबसे मिसाली जिंदगी है। इससे बाकमाल जिंदगी, इससे ज्यादा मिसाली जिंदगी किसी इंसान की हो नहीं सकती। ये वो जिंदगी है जिस जिंदगी ने लाखों जिंदगियां बनाई हैं, ये वो सीरत है जिस सीरत ने लाखों सीरतें बनाई हैं, ये वो हयात है जिसने कौमों को हयात दी है, और ये वो जिंदगी है जिसने कौमों को जिंदगी अता की है। हजरात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत आप अगर देखेंगे तो इतनी खुसूसियात की हामिल है। ये हमारा चैलेंज है इंसानी हिस्ट्री में, पूरी तारीख में हमारे नबी की खुसूसियत है। पूरी हिस्ट्री में दुनिया में बहुत सारे पैगंबर आए, बहुत सारे मजहबी रहनुमा आए, बहुत सारे लीडर आए, बहुत सारे बड़े बड़े इंसान आए, लेकिन हमारा चैलेंज है हिस्ट्री में जितना ज्यादा हमारे पैगंबर के बारे में लिखा गया, इंसानी तारीख में किसी इंसान के बारे में उस कदर नहीं लिखा गया। जितनी किताबें, जितनी तसनीफात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में लिखी गई, इंसानी तारीख के किसी इंसान के बारे में इतनी किताबें नहीं लिखी गई। और फिर यह भी चैलेंज है, यह भी खुसूसियत है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात, आपकी लाइफ और आपकी जिंदगी की जिस कदर तफसीलात मिलती हैं, इंसानी तारीख के किसी और इंसान की जिंदगी की उस कदर तफसीलात नहीं मिलती। हदीस की किताबें पढ़ो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से लेकर आपकी वफात तक आपकी जिंदगी का लम्हा लम्हा, आपकी जिंदगी का गोशा गोशा, आपकी जिंदगी का मिनट मिनट, आपकी जिंदगी का सेकंड सेकंड इस तरह से महफूज है। इंसानी तारीख के किसी और इंसान की जिंदगी को आप इस कदर तफसील से नहीं पाएंगे। नबी कब पैदा हुए, कहां पैदा हुए, नबी का शहर कैसा था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सरापा कैसा था, आपका रंग कैसा था, आपका कद कैसा था, आप कितने लंबे थे, आप कितने पस्तकत थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल कैसे थे, आपके हाथ कैसे थे, आपके पैर कैसे थे, आपकी आंखें कैसी थीं, आपके कान कैसे थे, आपकी जबान कैसी थी, आपका चेहरा मुबारक कैसा था, आप कैसे चलते थे, आप कैसे बैठते थे, आप कैसे सोते थे, आप कैसे खाते थे, आप कैसे पीते थे, आप कैसे जागते थे, आप कैसे बात करते थे, आप कैसे मुस्कुराते थे, आप कैसे गुस्सा करते थे, आप कैसे सिखाया करते थे, आप कैसे पढ़ाया करते थे। नबी की जिंदगी के ताल्लुक से इतनी तफसीलात आपको कुतुब हदीस में मिलती हैं कि इंसानी तारीख के किसी और इंसान के सिलसिले में आपको ऐसी तफसीलात कहीं नहीं मिलेंगी। और हजरात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात और आपकी जिंदगी की खुसूसियत यह भी है कि ये वो सीरत है, ये वो जिंदगी है जिसकी रब्बुल आलमीन ने सातों आसमानों के ऊपर से कसम खाई है। सीरत मोहम्मदी, हयात मोहम्मदी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस जिंदगी की कसम खाई है। कुरान मजीद के अंदर आप सूरतुल हिज्र पढ़ेंगे, सूरतुल हिज्र में अल्लाह तबारक व ताला ने कौम लूत के हवाले से कौम लूत की गुमराही की का तफसीली तज़किरा करते हुए हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की कसम खाई है। अल्लाह ताला ने फरमाया लअमरुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यामहून,
जिस वक्त फरिश्ते आए लूत अलैहिस्सलाम के पास, फरिश्ते आए नौजवानों की शक्ल में आए, खूबरू नौजवानों की शक्ल में जब पहुंचे और ये नादान कौम उन्हें इंसान समझकर बुरे इरादे से लूत अलैहिस्सलाम के घर के पास गई, उसको चारों तरफ से घेर लिया। इस वाकये की तफसीलात को जिक्र करते हुए अल्लाह ताला ने सूरह हिजर के अंदर नबी की जिंदगी की कसम खाते हुए कहा, लअम्रुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यामहून। ऐ पैगंबर आपकी जिंदगी की कसम, ऐ पैगंबर आपकी हयात की कसम, ऐ पैगंबर आपकी सीरत की कसम, वो अपने नशे में बहके जा रहे थे। अल्लाहु अकबर, कितनी मिसाली जिंदगी है वो जिस जिंदगी की कसम रब्बुल आलमीन खाए, कितनी पाक जिंदगी होगी वो जिस जिंदगी की कसम रब्बुल आलमीन खाए, कितनी बेदाग जिंदगी होगी वो जिस जिंदगी की कसम रब्बुल आलमीन खाए। लअम्रुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यामहुन। हम आपको बता दें नबी करीम अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद के अंदर अपनी मखलूकात में से जिसकी चाहे कसम खाता हो खा सकता है। उसने सूरज की कसम खाई, उसने चांद की कसम खाई, अल्लाह तबारक व तआला ने दिन की कसम खाई, अल्लाह तआला ने रात की कसम खाई, अल्लाह अपनी मखलूकात की कसम खा सकता है। हम और आप मखलूकात की कसम नहीं खा सकते। अल्लाह ने नबी की जिंदगी की कसम खाई मगर हम और आप नबी की जिंदगी की कसम नहीं खा सकते। ताहम इससे यह जरूर मालूम होता है अल्लाह ताला ने जब नबी की जिंदगी की कसम खाई है पूरे इंसानों में यह वाहिद इंसानी जिंदगी है जिस इंसानी जिंदगी की कसम सातों आसमानों के ऊपर से रब्बुल आलमीन ने खाई। लअम्रुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यामहून कहकर। हजरात, सीरत रसूल का मुताला, सीरत रसूल को जानना, सीरत रसूल का पढ़ना यह हर उम्मती की जरूरत है, हर मुसलमान की जरूरत है। क्यों? देखो, जिंदगी गुजारने के लिए एक आइडियल चाहिए, हर इंसान की एक जरूरत है, वो एक अच्छी मिसाली जिंदगी गुजारने के लिए एक नमूना चाहता है, एक आइडियल चाहता है। इंसान को सिर्फ जबान से बोला जाए ऐसा करो ऐसा करो ऐसा करो, इंसान उसका असर उतना कबूल नहीं करता जितना कि अगर प्रैक्टिकल लाइफ उसके सामने हो किसी की, कोई भी अमल किसी की प्रैक्टिकल जिंदगी में उसको नजर आए, उसे देखकर इंसान जितना सीखता है सिर्फ जबान से कहने से इंसान उतना नहीं सीखता है। तो इंसान की यह बुनियादी जरूरत है कि इंसान जिंदगी में कुदवा चाहता है, नमूना चाहता है, आइडियल चाहता है। तो जाहिर बात है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से बेहतर हमारे लिए और आइडियल क्या हो सकता है, आपकी जिंदगी से बेहतर नमूना और क्या हो सकता है। और हम आपको बता दें खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह जरूरत पेश आई कि आपके सामने एक आइडियल जिक्र किया जाए। अल्लाह के नबी जब दावत और तबलीग का काम आपने शुरू किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपने ये जरूरत महसूस की कि आपके सामने कुछ पाकीजा जिंदगियों के नमूने पेश हों, आपके सामने कुछ मिसाली जिंदगियों को आइडियल के तौर पर पेश किया जाए। यही वजह है कि हम देखते हैं अल्लाह तबारक व ताला ने मुख्तलिफ पैगंबरों के वाकियात जो कुरान मजीद में जिक्र किए हैं, कुरान मजीद में क्यों, कितने मकामात पे, हजरत हूद अलैहिस्सलाम का वाकिया, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का वाकिया, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वाकिया, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का वाकिया, हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाकिया, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकिया, मुख्तलिफ पैगंबरों के वाकियात बार बार तकरार के साथ जो कुरान में पढ़ने को मिलते। क्यों? इसलिए कि दावती जिंदगी में खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आइडियल की जरूरत थी, तो अल्लाह ताला ने आपसे पहले गुजरे पैगंबरों को आपके सामने एक आइडियल के तौर पर पेश किया। और उन पैगंबरों को जिक्र करने के बाद अल्लाह ताला ने कहा, उलाइकल लदीना हदाहुमुल्लाह फबिहुदाहु मुक्तदि। ऐ पैगंबर, यही वो अल्लाह के रसूल हैं, यही वो पैगंबर हैं जिन्हें अल्लाह ने हिदायत दी थी, आप उन्हीं की रविश पे चलिए, उन्हीं के नक्शे कदम पे चलिए। तो दावत और तबलीग के मैदान में जिंदगी गुजारने के लिए एक आइडियल की जरूरत खुद प्यारे नबी को भी थी। इसलिए कुरान ने कहा, मैंने जिस आयत से आज अपनी गुफ्तगू का आगाज किया,
وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. اے پیغمبر, ہم آپ کے سامنے گزشتہ پیغمبروں کے ایسے واقعات بیان کرتے ہیں جن سے آپ کے دل کو مضبوط کرتے ہیں, جس کے ذریعے سے آپ کو ثابت قدمی عطا کرتے ہیں, جس کے ذریعے سے آپ کے دل کو ہم ڈھارس دیتے ہیں. پتا چلا کہ پچھلے پیغمبروں کے واقعات کو سن کر پڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سکون ملتا تھا, رہنمائی ملتی تھی, روشنی حاصل ہوتی تھی. جب مکی زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوچ کر بہت پریشان ہوتے کہ آپ کی دشمنی کرنے والے خود آپ کے اپنے رشتہ دار, آپ کی مخالفت کرنے والے خود آپ کے اپنے رشتہ دار, آپ کو گالی بکنے والے خود آپ کے اپنے رشتہ دار, آپ کی جان کے پیچھے پڑنے والے خود آپ کے اپنے رشتہ دار, کوئی دوسرا نہیں, سگا چچا ابو لہب, سگا چچا ابو لہب. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوچ کر بہت غمزدہ ہوتے, دوسرے ستا رہے ہیں, دوسرے دشمنی کر رہے ہیں, تو کوئی بات نہیں, یہ میرے اپنے, یہ میرا اپنا خون, یہ میرے اپنے رشتہ دار, یہ میرے اپنے چچا, مجھے ستانے والے, مجھے تکلیفیں دینے والے. پیارے نبی جب یہ سوچ کر پریشان ہو رہے تھے اور بہت ٹینشن لے رہے تھے تو آسمان سے سورہ یوسف نازل ہو گئی. آسمان سے سورہ یوسف نازل ہو گئی. یوسف علیہ السلام کا آئیڈیل آپ کے سامنے پیش کیا گیا, یوسف علیہ السلام کا نمونہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا کہ اے نبی محمد, اے نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, غمگین نہ ہو, آپ کے اپنے آپ کو ستا رہے ہیں, آپ کے اپنے رشتہ دار آپ کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں, غمگین نہ ہو, کیونکہ یہ صرف آپ کے ساتھ نہیں, آپ سے پہلے گزرے پیغمبروں کے ساتھ بھی یہی ہوا. یہ دیکھو یوسف علیہ السلام, یوسف علیہ السلام کو گھر سے جدا کرنے والے, ماں باپ سے جدا کرنے والے, کنویں میں پھینکنے والے کون تھے؟ کوئی اور نہیں, ان کے اپنے سگے بھائی تھے, ان کے اپنے سگے بھائی تھے. سورہ یوسف یہ میسج لے کر نازل ہوئی اور پیارے نبی کو یہ واقعات پڑھ کر تسلی ملتی, سکون حاصل ہوتا تھا. اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ جیسے جیسے مکی زندگی میں ہجرت کا زمانہ قریب آتا گیا, پیارے نبی کے سامنے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آئیڈیل پیش کیا گیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نمونہ پیش کیا گیا. موسیٰ علیہ السلام جنہوں نے مصر سے مدین ہجرت کی, مصر سے مدین ہجرت کی, جبکہ فرعون آپ کی جان لینے کے لیے ڈھونڈ رہا تھا, فرعون آپ کو قتل کرنے کے لیے ڈھونڈ رہا تھا. اس واقعے کی تفصیلات اللہ نے سورہ قصص میں ذکر کی ہیں, سورہ قصص کے اندر بڑی تفصیلات موجود ہیں. تو پیارے نبی کی ہجرت کا واقعہ جب قریب آیا, موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ تفصیل سے پیش کیا گیا, گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اشارہ دے دیا گیا کہ موسیٰ علیہ السلام نے جس ماحول میں ہجرت کی, کہ فرعون آپ کی جان کا پیاسا تھا, فرعون کی پولیس آپ کو ڈھونڈ رہی تھی, ویسے ہی اے پیغمبر آپ کی ہجرت بھی ایسے ہی ماحول میں ہوگی کہ آپ کا دشمن آپ کے خون کا پیاسا رہے گا, آپ کا دشمن آپ کو ڈھونڈ رہا ہوگا. لیکن موسیٰ علیہ السلام کو جس طرح اللہ نے صحیح سلامت مصر سے نکال کر مدین پہنچایا, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی صحیح سلامت مکے سے نکال کر مدینہ پہنچائے گا. کہنا یہ ہے میرے بھائیو کہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ضرورت محسوس ہوئی کہ آپ کے سامنے آپ سے پہلے گزرے ہوئے پیغمبروں کو ایک آئیڈیل کے طور پر پیش کیا جائے اور اس سے آپ کو تسلی ملتی تھی. تو اس طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ میرے لیے اور آپ کے لیے بنیادی ضرورت ہے. ہم زندگی میں جن حالات سے گزرتے ہیں, زندگی میں جن پریشانیوں سے گزرتے ہیں, اللہ کے نبی کی سیرت ہمیں اور آپ کو تسلی دیتی ہے. آپ نے دعوت کا کام کیا, آپ نے کسی کو سمجھایا, سامنے والے نے آپ کی بات نہیں مانی, آپ کو برا بھلا کہا, آپ کو گالیاں دی, آپ کے خلاف سازشیں کی, تنگ دل ہوتے ہیں آپ, رنج ہوتا ہے آپ کو. لیکن جیسے آپ طائف کا واقعہ پڑھیں گے سارا رنج ختم ہو جائے گا. جب دنیا نے پیغمبر کے ساتھ ایسا کیا, پیغمبر کو بخشا نہیں, پیغمبر کو چھوڑا نہیں, تو ہمارا کیا حساب؟ سکون ملتا ہے. سیرت رسول زندگی میں سکون عطا کرتی ہے, اطمینان عطا کرتی ہے. تو حضرات سیرت کا مطالعہ ہر انسان کی بنیادی ضرورت ہے.
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک معجزہ اس حیثیت سے بھی ہے کہ پیارے نبی کی زندگی کو آپ جس جس ناحیے سے پڑھیے آپ دیکھیں گے جس جس ناحیے سے پڑھو آپ کی زندگی کو ایک مثال پاؤ گے. ایک باپ یہ دیکھنا چاہے کہ مثالی باپ کیسے ہوتا ہے, پیارے نبی کی زندگی کو پڑھے اسے نظر آئے گا کہ پیارے نبی کیسے مثالی باپ تھے. ایک شوہر ہونے کی ایسے سے جاننا چاہے مثالی شوہر کو کیسے ہونا چاہیے وہ پیارے نبی کی زندگی کو پڑھے اسے سمجھ میں آئے گا کہ مثالی شوہر کسے کہتے ہیں. ایک معلم اور استاد یہ جاننا چاہے کہ مثالی استاد کو کیسے ہونا چاہیے وہ پیارے نبی کی زندگی کو پڑھے اسے سمجھ میں آئے گا کہ مثالی استاد کیسے ہوتا ہے. ایک سیاستدان اور حکمران وہ جاننا چاہے کہ مثالی حکمران اور مثالی سیاستدان کیسے ہوتا ہے وہ پیارے نبی کی زندگی کو پڑھے اسے نظر آئے گا کہ مثالی سیاستدان کیسا ہوتا ہے. جس ناحیے سے آپ نبی کی زندگی کو پڑھیں گے ہر ناحیے سے آپ نبی کی زندگی کو کامل اور اکمل پائیں گے. اور جبکہ دوسرے انسانوں کی یہ کمزوری ہے, ویکنس ہے, ایک انسان استاد ہونے کی حیثیت سے کامیاب رہتا ہے تو پڑوسی ہونے کی حیثیت سے وہ ناکام رہتا ہے. باپ ہونے کی حیثیت سے وہ کامیاب رہتا ہے, شوہر ہونے کی حیثیت سے وہ ناکام رہتا ہے. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی زندگی کو جس جس ناحیے سے آپ پڑھیں گے آپ کی زندگی کو ہر طرح سے آپ کامل پائیں گے. اور حضرات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ دیکھیں گے, ہمارے نبی کی زندگی میں بیک وقت اللہ تعالیٰ نے ایسی صفات جمع کر دی تھی کہ بظاہر ایک انسان کی زندگی میں ان صفات کا جمع ہونا ناممکن ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی کی زندگی میں ایسی صفات جمع کر دی تھی جو آپ کسی دوسرے انسان کے اندر ایک ساتھ نہیں دکھا سکتے. کیسے؟ اس کی ایک مثال, ایک انسان جو بہت زیادہ ملنسار ہو, ہر ایک سے ملتا ہو, ہر ایک سے مسکرا کر ملتا ہو, بڑی خوش دلی سے ملتا ہو, بڑی اپنائیت سے ملتا ہو, جو انسان بہت زیادہ ملنسار ہوتا ہے اس انسان کا رعب اور انسان کا خوف لوگوں کے دلوں میں نہیں ہوتا. جو انسان بہت زیادہ ملنسار رہتا ہے اس انسان کا رعب اور اس انسان کا خوف لوگوں کے دلوں میں نہیں رہتا ہے. اور اسی طرح سے جو انسان بہت زیادہ روبدار رہتا ہے, جس کا خوف لوگوں کے دلوں پہ چھایا رہتا ہے, وہ انسان ملنسار نہیں رہتا. روبدار ہو تو ملنسار نہیں ہو سکتا, اور ملنسار ہو تو روبدار نہیں ہو سکتا. لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھ کر دیکھو, یہ دونوں صفتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ایک ساتھ نظر آئیں گی. دو متضاد صفتیں جو بظاہر ایک انسان کے اندر جمع نہیں ہو سکتی لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر جمع کر دی. آپ روبدار بھی تھے اور آپ ملنسار بھی تھے. جبکہ دوسرے انسانوں کا معاملہ ایسا ہے, جو ملنسار ہو وہ روبدار نہیں ہو سکتا اور جو روبدار ہو وہ ملنسار نہیں ہو سکتا. پیارے نبی روبدار بھی تھے اور ملنسار بھی تھے. ملنسار کیسے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے ساتھ اس طرح گھل مل کر رہا کرتے تھے, اتنا مل جل کر رہتے تھے, رہن سہن میں, بیٹھنے میں کوئی امتیاز آپ کا نہیں تھا. صحابہ کے ساتھ اتنا فری ہو کے آپ ملتے تھے, بیٹھتے تھے کہ اگر کوئی نیا شخص آتا تھا مجلس میں اس کے لیے پہچاننا مشکل ہو جاتا کہ اس میں اللہ کے نبی کون ہے. کتنے بار ایسا ہوا کہ باہر سے کوئی نیا شخص آیا اس نے ابو بکر کو اللہ کے نبی سمجھ گیا, ابو بکر کو اللہ کے نبی سمجھ کے ملاقات کرنے لگا. آپ اتنا مل جل کر رہتے صحابہ میں کہ آنے والے کے لیے پہچاننا مشکل ہو جاتا کہ اس میں نبی کون ہے, پیغمبر کون ہے. اور جو اتنا مل جل کر رہے انسان اس کا روب اور دبدبا باقی نہیں رہتا. لیکن پیارے نبی کا حوالہ دیکھیے, پیارے نبی اتنے ملنسار رہ کر آپ کا روب اور دبدبا بھی صحابہ کے دلوں پر کیسے تھا آپ جانتے ہیں. مشہور واقعہ ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ نماز پڑھائی, ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی. چار رکعت والی نماز تھی, ظہر یا عصر کی نماز تھی. دو رکعت پڑھ کے آپ نے سلام پھیر دیا, دو رکعت پڑھ کر آپ نے سلام پھیر دیا,
और सलाम फेर कर मस्जिद से उठे आप और सहन में जाकर मस्जिद नबवी के सहन में खड़े हो गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब सारे साहबा परेशान हैं, क्या बात है, क्या माजरा है, चार रकात वाली नमाज प्यारे नबी ने सिर्फ दो रकात नमाज पढ़ाई, सलाम फेर दिए, सारी जमात परेशान है, लेकिन किसी को हिम्मत नहीं हो रही है कि जाके अल्लाह के नबी से पूछे कि माजरा क्या है, रीजन क्या है। रावी हदीस कहते हैं वफिल कौमी अबू बकर व उमर फहाबा अन युकल्लिमा, वहां अबू बकर भी मौजूद थे, वहां उमर भी मौजूद थे, लेकिन अबू बकर को भी हिम्मत ना हुई, उमर को भी हिम्मत ना हुई कि जाके अल्लाह के नबी से बात कर सके। सारे सहाबा के दिलों पर नबी का रोब छाया हुआ था। अब सहाबा ने कहा कि कोई तो बात करना ही, आखिर सहाबा ने कहा कि ये वक्त तो जुल्यदैन ही बात कर सके। जुल्यदैन एक सहाबी थे जिन्हें प्यारे नबी मजाक करते हुए जुल्यदैन कहा करते थे, दो हाथ, जुल्यदैन का मतलब क्या है, दो हाथ वाले। वो सहाबी अल्लाह के नबी की बड़ी खिदमत करते थे तो प्यारे नबी ने उनको लकब दे दिया जुल्यदैन, दो हाथ वाले, मजाक करते थे प्यारे नबी, मजाक करते हुए उन्हें जुल्यदैन कहा करते थे। तो प्यारे लोगों ने कहा ये वक्त तो जुल्यदैन ही बात कर सकते हैं, हम में से किसी के अंदर हिम्मत नहीं नबी से बात करने की। जुल्यदैन गए, जाकर प्यारे नबी से पूछा अकुसरत सलाह अम नसीत या रसूल अल्लाह, कहा कि अल्लाह के नबी क्या बात है, क्या आसमान से नया हुक्म आया है कि आज से चार रकात वाली नमाज दो रकात कर दी गई है, या फिर आप भूले हैं अल्लाह के। देखो अदब, नबी से बात करने का अदब, उलमा से बात करने का अदब। सहाबी ने जाके डायरेक्ट ये नहीं कहा अल्लाह के नबी आप भूल गए, दो ही रकात नमाज पढ़ा, ऐसा नहीं बोले। क्या बोले, पहले कहा अल्लाह के नबी हो सकता है आसमान से नया हुक्म आया हो, अकुसरत सलाह, कहीं ऐसा तो नहीं कि आसमान से नया हुक्म आया हो और चार रकात वाली नमाज दो रकात कर दी गई हो। दूसरे दूसरे नंबर पे उन्होंने कहा या फिर आप भूल गए हो। प्यारे नबी ने कहा ना आसमान से कोई नया हुक्म आया है और ना ही मैं भूला हूं। अब यहां तो कंफर्म हो गया कि अल्लाह के नबी भूले हैं। जब अल्लाह के नबी ने यह कहा ना आसमान से कोई नया हुक्म आया है और ना मैं भूला हूं, यहां तो कंफर्म हो गया सहाबी को कि आप भूले हैं। लेकिन क्या कहते हैं सहाबी, नहीं अल्लाह के नबी दो बातों में से कोई एक बात तो जरूर हुई है। ये नहीं बोले नहीं आप भूल गए हैं, अदब, बात करने का सलीका, बात करने की तमीज, आप भूल गए, ऐसा नहीं कहा, दो बातों में से कोई एक बात तो जरूर हुई है अल्लाह के नबी। तब प्यारे नबी खुद तशरीफ लाए मस्जिद में, सहाबा बैठे थे, सहाबा से पूछा, सारे सहाबा ने गवाही दी कि हाँ अल्लाह के नबी दो ही रकात नमाज हुई है। प्यारे नबी तशरीफ ले गए, जाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर दो रकात नमाज पढ़ी, अल्लाहु अकबर कहा, फिर दो रकात नमाज पढ़ी, चार रकात हो गई मुकम्मल, सजदे सहू किया, सलाम फेरा। मालूम हुआ कि दरमियान में गुफ्तगू हो गई, फसल हो गया, फिर से पूरी चार रकात पढ़ना गलत मसला है। जो दो रकात बाकी है वो पढ़ के सजदे सहू करने काफी है। तो दो रकात पढ़ाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे सहू किया। अब यहां गौर कीजिए, प्यारे नबी से जब सहू हुआ है, भूल हुई है, सहाबा में किसी को हिम्मत ना हुई कि नबी से जाकर बात करें। तो प्यारे नबी के अंदर अल्लाह ने ऐसी सिफात, एक तरफ इतने मिलनसार और एक तरफ इतने रोबदार, जबकि दूसरे इंसानों में ये दो सिफात जमा नहीं हो सकती। जो रोबदार होगा वो मिलनसार नहीं हो सकता और जो मिलनसार होगा वो रोबदार नहीं हो सकता। एक और मिसाल, प्यारे नबी की जिंदगी में अल्लाह ताला ने कैसी कैसी सिफात जमा कर दी थी। जो इंसान बहुत ज्यादा बहादुर हो, मुजाहिद हो, फौजी जर्नेल हो, कमांडर हो, उसका जिस्म कैसा होता है, उसका हाथ कैसा होता है, जो हाथ हथियार उठाया हो, जो हाथ तलवार चलाता हो, जो हाथ गन मशीन चलाता हो, वो हाथ कैसा होता है, बहुत बहादुर इंसान होता है वो, उसका बदन बड़ा मजबूत होता है, उसका हाथ बड़ा मजबूत होता है, जी हां। और जो बिल्कुल नरम हाथ वाला हो, नरम हाथ से कभी तलवार नहीं उठती, नरम हाथों से कभी तलवार नहीं उठती। प्यारे नबी को देखो, प्यारे नबी के अंदर अल्लाह ने दोनों सिफात जमा कर दी। एक तरफ आप
इतने बहादुर कि जंग हुनैन में जब थोड़ी देर के लिए सारे सहाबा मैदान छोड़ के भाग खड़े हुए, थोड़ी देर के लिए दुश्मनों की जानिब से इस तरह तीर बरसे कि थोड़ी देर के लिए सारे सहाबा मैदान जंग से पीछे हट गए। सारे सहाबा ऐसे नाजुक मौके पर तारीख गवाह है, अकेले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अकेले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान जंग में अपनी तलवार लहराते हुए खड़े रहे, साबित कदम रहे और कह रहे थे अनन नबीउल्लाह कज़िब अनबनु अब्दुल मुत्तलिब, मैं अल्लाह का सच्चा नबी हूं, मैं अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूं। प्यारे नबी इस तरह डटे रहे, जमे रहे कि नबी की साबित कदमी को देखकर और सारे सहाबा को हिम्मत आई, हौसला मिला, फिर सारे सहाबा दौड़ कर आए, नबी के अतराफ जम गए और फिर मुकाबला हुआ और मुसलमान हारी हुई बाजी फिर से जीत गए। इतने बहादुर कि जब सारी फौज मैदान जंग छोड़कर भाग खड़ी हो, दुश्मन के मुकाबले में तने तनहा और अकेले खड़े रहे। हजरत अली फरमाते हैं जंगों में जब मुश्किल वक्त आता था तो हम नबी की आड़ में आकर खुद को बचाते थे, प्यारे नबी के पीछे आकर खुद को बचाते। बताओ जो इंसान इस कदर बहादुर हो वो इंसान कैसा होगा, उसका बदन कैसा होना चाहिए, कितना मजबूत होगा, कितना मजबूत होना चाहिए। लेकिन हजरत अनस फरमाते हैं, मुस्लिम की हदीस है, वल्लाही मा मसस्तु खज्जन वला हरीरन अलियना मिन कफ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कसम दुनिया में कोई रेशम भी उतना नर्म और नाजुक ना होगा जितना नर्म और नाजुक के अल्लाह के नबी का हाथ था। हजरत अनस फरमाते हैं मैंने कोई रेशम भी उतना नर्म नहीं छुआ जितना नर्म के अल्लाह के नबी का हाथ था। अल्लाह अकबर, क्या बात है, जो हाथ इतना नर्म हो उस हाथ से कभी तलवार नहीं उठ सकती और जिस हाथ से तलवार उठ जाए वो हाथ कभी इतना नर्म नहीं हो सकता। लेकिन प्यारे नबी के अंदर अल्लाह ने दोनों सिफात जमा कर दी। कहना यह मेरे भाइयों कि अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर ऐसी ऐसी सिफात जमा कर दी थी कि जो सिफात बज़ाहिर एक इंसान के अंदर जमा नहीं हो सकती। इसीलिए आप उस्वाए कामिला हैं, इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्वाए कामिला हैं। जिस नाहिये से नबी की जिंदगी को पढ़ो उस नाहिये से आप देखेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी एक आइडियल और मिसाली नजर आती है। और सुभान अल्लाह, आप कहां कहां आइडियल, हर मामले में आइडियल, हत्ता के जो बशरी कमजोरियां हैं, इंसानी कमजोरियां हैं, इंसान होने के नाते हमारी कुछ कमजोरियां, हर इंसान के अंदर कुछ कमजोरियां, क्या कमजोरियां, हम इंसान हैं, बोलते हैं, हर इंसान बोलता है। अल्लाह ने पहले इंसान आदम अलैहिस्सलाम के बारे में कहा वलकद आहिदना इला आदम मिन कबल फनसिया वलम नजिद लहु आजमा, आदम अलैहिस्सलाम भूल गए, पहला इंसान भूल गया। इंसान है, नींद गालिब आती है, बशरी तकाजा, इंसानी कमजोरी है। आप देखेंगे अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन इंसानी और बशरी कमजोरियों में भी आइडियल बनाया। कैसे, अभी हमने पढ़ा, अभी हमने बयान किया, चार रकात वाली नमाज दो रकात पढ़कर सलाम फेर दिए। प्यारे नबी हैं, नबी हैं, पैगंबर हैं, आपके पास आसमान से वही आया करती है, दो रकात भूल गए आप, दो रकात में आपने सलाम फेर दिया, क्यों? अल्लाह ताला ने नबी को इस मामले में भी अपनी उम्मत के लिए आइडियल बनाना चाहा। कल उम्मतियों से भी भूल हो सकती है, सब इंसान है, कल उम्मतियों से भी यह गलती हो सकती है कि चार रकात वाली नमाज दो रकात बाद सलाम फेर दें, तीन रकात वाली नमाजें दो रकात में सलाम फेर दें, चार रकात वाली नमाजें तीन रकात पढ़ के सलाम फेर दें। इंसान है, भूल हो सकती है, तो लिहाजा जब भूल हो जाए तो नमाज छोटी हुई रकातें कैसे पढ़नी चाहिए, अल्लाह ताला ने अपने नबी को इस मामले में भी आइडियल बनाया। तो हकीकत में हम यूं कह सकते हैं प्यारे नबी भूले नहीं, भुलाए गए, ताकि आप इस मामले में भी अपनी उम्मत के लिए एक आइडियल बन सके, नमूना बन सके। आप सीरत में एक वाकया पढ़ते हैं, बहुत मशहूर वाकया, क्या वाकया, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबे सफर में थे,
सफर में थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके साथ सैकड़ों की तादाद में सहाबा हैं। रात भर चलते रहे, रात के आखिरी पहर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ाव किया और चाहा कि थोड़ी देर आराम कर लें, सो जाएं। और आपकी आदत थी जब रात में सोते थे किसी को निगरान मुकर्रर करके जिम्मेदारी देकर सोते कि जागते रहना, फजर के लिए हमें जगाना। और आज की रात ये जिम्मेदारी किसे दी? हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह अन्हु को दी। कहा कि बिलाल जागते रहना, जैसे ही फजर का वक्त हो हमें जगा देना। प्यारे नबी सो गए, सारे सहाबा सो गए, हजरत बिलाल अकेले जाग रहे हैं। और बिलाल की नजर मशरिक की सिमत है कि कब फजर सादिक तुलू हो और कब मैं अल्लाह के नबी को जगाऊं। हजरत बिलाल से यह गलती हुई, थोड़ा सा उन्होंने टेका लिया और टेका लेने की देर थी कि आंख लग गई, सो गए। प्यारे नबी सो रहे हैं, सारे सहाबा सो रहे हैं, और जिन सहाबी को जगाने की जिम्मेदारी दी थी वो सहाबी सो रहे हैं। फजर सादिक तुलू हो गई, नमाज का वक्त हो गया, यहां तक कि नमाज का वक्त होते होते सूरज निकल गया, सूरज तुलू हो गया। सूरज की शुआएं जब पड़ी, सूरज की शुआएं जब पड़ी तो सब घबरा कर उठे, देखा कि सूरज निकल चुका है। अल्लाह अकबर। अबू बकर जागे, उमर जागे, प्यारे नबी जागे, सब परेशान हुए। प्यारे नबी ने बिलाल हबशी रजी अल्लाह अन्हु को बुला के, बिलाल क्या हुआ? बिलाल ने कहा, अखद बिनफसी अल्लदी अखद बिनफसिक, अल्लाह के नबी जिस जात ने आपको सुला दिया उसी जात ने मुझे भी सुला दिया अल्लाह के नबी। ना कोई गुस्सा, ना कोई डांट, ना बेजारगी का इजहार। प्यारे नबी की मिसाली कियादत, मिसाली इमारत, मिसाली कमांडिंग की ये खसूसियत थी। आप अपने मातहतों से जब गलती हो जाती तो आप उनके उज्र को कबूल करके दरगुजर फरमाते थे। यहां इस वाक्य में गौर करने की बात यह है, देखो सैकड़ों की तादाद में नबी के साथ सहाबा हैं, सैकड़ों की तादाद में, और सोचो कोई एक भी ना जागा, किसी एक की भी आंख ना खोली। हालांकि ये सहाबा कौन है? ये वो सहाबा है कि जो रोहबान बिल्लैल व फुरसान बिल्नहार कहलाते थे। ये वो सहाबा है जिनमें से एक एक भी दिन हो तो वो शहसवार और रात हो तो जाहिद शब्बेदार। तहज्जुद गुजार एक एक सहाबी भी, और तहज्जुद गुजार सहाबा सैकड़ों की तादाद में हो नबी के साथ, किसी की आंख ना खुली, किसी की आंख ना खुली। यहां तक कि सूरज निकल गया, सूरज निकलने के बाद सब जागे। क्या है हकीकत में? सोए नहीं सुलाए गए, सोए नहीं सुलाए गए। क्यों? उम्मतियों से भी बशर है, इंसान है। इंसान होने के नाते कभी कभी ऐसा हो सकता है किसी इंसान के साथ, तो प्यारे नबी को आइडियल बना दिया गया। अगर कभी कभी किसी के साथ ऐसा हो गया, आंख लग गई, सूरज निकल गया, नमाज कैसे कजा करनी चाहिए? कैसे? प्यारे नबी ने बताया, बाकायदा अजान दी गई, बाकायदा अजान दी गई। पहले तो कहा इस जगह को छोड़, यहां शैतान है, इस जगह को जहां में गफलत आए को छोड़ दो, यहां शैतान है। थोड़ी दूर आगे बढ़े, अजान दी गई, फिर सुन्नत पढ़ी गई, फिर इकामत कही गई, बाद जमात नमाज अदा की गई। कहना यह है कि अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर मामले में आइडियल और उस्वा बनाया, हत्ता के जो बशरी कमजोरियां होती हैं उन कमजोरियों में भी अल्लाह ताला ने प्यारे नबी को उम्मत के लिए आइडियल बनाया। इसीलिए कभी खुद अल्लाह के नबी से सहू हुआ, कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भूल हुई, कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आंख लगी, कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सो गए, लेकिन यह जिंदगी में एक दो बार ही हुआ बस, ताकि आपकी जात इस मामले में भी आइडियल बन जाए। तो हजरात कहना यह है कि आपका उसवा उसवाए कामिला है, उसवाए कामिला है। हर मामले में आप आइडियल हैं, ऐसा नहीं जैसा कि मौजूदा दौर के एक दानिश्वर जो अपनी दानिश्वरी पर जिन्हें बहुत नाज है, वहीदुद्दीन खान साहब दिल्ली के जो रिसाला मैगजीन निकालते हैं, उन्होंने लिखा नऊज़ु बिल्लाह कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस्वाए हसना है, उस्वाए कामिला नहीं है। यानी आप बेहतरीन आइडियल हैं,
लेकिन आप कामिल आइडियल नहीं है आप सर नौज बिल्ला जी। दिल्ली के वहीदुद्दीन खान साहब ने लिखा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसवे कामिला नहीं है आप, उसवे हसना जरूर है। गैर मुस्लिम कह रहा है, गैर मुस्लिम मान रहा है, गैर मुस्लिम गवाही दे रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसवे कामिला है, और एक मुसलमान जो अपने आप को आलिम कहे, दानिश्वर कहे, मुफक्किर कहे, वो कहे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसवे कामिला नहीं। और यहां तक लिखा है उन्होंने, अल्लाह हिदायत दे उनको, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसवे कामिला नहीं। आज के दौर के लिए हमें जीसस को आइडियल बनाना चाहिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं। नौज़ बिल्लाह, ये वल्लाह, ये उनकी इबारत, उनकी इबारत है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा किसी किसी दौर में नाकाबिल इंतबाक होकर रह जाएगा। नऊज़ु बिल्लाह, ये बहुत बड़ी गुमराही। बहरहाल एक गहरी बात है जिसे समझाने के लिए वक्त दरकार है। कहना यह है भाइयों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नाहिये से उसवा है, बेहतरीन उसवा है, उसवा हसना है आप, उसवा कामिला है आप। इसकी शहादत गैर मुस्लिमीन ने दी है। कल के हमारे मुहाजरे में, कल के हमारे लेक्चर में हम देखेंगे कि मोहम्मद सल्लम की सीरत को गैर मुस्लिमीन ने कैसे माना। गैर मुस्लिम, यहूदी, क्रिश्चन, ईसाई, हिंदू, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को उन्होंने किस नुक्ते नजर से देखा, हम कल के मुहाजरे में इंशाअल्लाह ताला इस पर बहस करते हैं। आज इसी पर इक्तिफा करते हुए आप सबसे गुजारिश करते हैं कि बारिश के बावजूद जिस तरह आज अपने यहां हाजिरी दी है, कोशिश कीजिए कि ये 20 दिन भी आप मुसलसल हाजिरी देते रहें। इंशाअल्लाह ताला सीरत के हवाले से मुफीद मालूमात आपके सामने आएंगी। रब्बुल आलमीन हम सबके, आप सबके मिल बैठने और जमा होने को शरफ कबूलियत से नवाजे। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।